ये वीडियो में हम देखेंगे कि मेथड टू स्टडी हार्ट साउंड, मतलब हार्ट साउंड को हम कहाँ कहाँ सुन सकते हैं। सो हार्ट साउंड को सुनने के लिए 3 मेथड्स है। एक है स्टेथोस्कोप, माइक्रोफोन और फोनोकार्डियोग्राम, जिसमें हम फर्स्ट एंड सेकंड हार्ट साउंड को स्टेथोस्कोप से सुनते हैं, थर्ड हार्ट साउंड को हम माइक्रोफोन से सुनते हैं और फोर्थ हार्ट साउंड को हम फोनोकार्डियोग्राम से सुन सकते हैं। मतलब फोर्थ हार्ट साउंड जो है उनको हम सिर्फ ग्राफिकली रीड कर सकते हैं थ्रू फोनोकार्डियोग्राम। सो ये है हमारे ऑस्कल्टेशन एरियाज। ऑस्कल्टेशन एरियाज मतलब जहाँ हम हार्ट साउंड को सुन सकते हैं।